बॉयल्ड एग भुर्जी बहुत ही अल्टीमेट और यूनिक टेस्ट है इसका, जरूर बनाएं। हेलो दोस्तों, नॉर्मल एग भुर्जी तो आप बनाते होंगे और खाते होंगे। आज मैं बनाने वाला हूं बॉयल्ड एग भुर्जी की ये यूनिक और मजेदार रेसिपी, जिसको एक बार अगर बनाएंगे ना, बार बार इसी को बना के खाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बनाते हैं इस रेसिपी को। तो दोस्तों, बॉयल एग भुर्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं 6 उबले हुए अंडे, जिनको मैंने बिल्कुल अच्छे से छील लिया है। अब इनको कट कैसे करना है, अब यहाँ पे मैंने एक अंडे को इस तरीके से ले लिया है। अब इसको इस तरीके से बीच से कट करके दो भागों में कर लेंगे। अब इससे जो है आप क्या करेंगे, दो भागों में इसको भी कट कर देंगे और इस तरीके से फाइन चॉप करके आपने इन अंडों को इस तरीके से काट देना है। देख सकते हो, इसी तरीके से आपने सारे अंडों को बिल्कुल इसी शेप में काट लेना है। देख सकते हैं आप किस तरीके से कट रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पे सारे अंडे कट चुके हैं और मैंने खाली प्लेट में रख दिया है। तो चलिए साइड कर देते हैं। दूसरी तरफ कढ़ाई को चूल्हे पे रख दिया है। अब इसमें जो है 2 बड़े से चम्मच तेल ऐड कर देंगे। तेल का इस्तेमाल यहाँ पे लिमिटेड क्वांटिटी में करना है। अब तेल को जो है बिल्कुल अच्छे से हीट कर लेंगे। तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। तो अब हमने यहाँ पे क्या ऐड करना है, 1 छोटे चम्मच के करीब जीरा ऐड कर देंगे और जीरे को थोड़ा सा भून लेंगे इस तरीके से। दोस्तों देख सकते हैं जीरा भी हमारा भुन चुका है, कलर चेंज हो चुका है। तो अब मैंने दूसरी तरफ 2 मीडियम साइज के प्याज जो है फाइन चॉप करके रखा हुआ है, इसको डाल देंगे और भून लेना है प्याज को भी बिल्कुल अच्छे से, जब तक कि कलर हल्का हल्का सुनहरा ना हो जाए, गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, इस तरीके से भून लेंगे। तो दोस्तों, प्याज का कलर जैसे हल्का हल्का सुनहरा होते हुए दिखे तो दूसरी साइड मैंने 1 बड़ा चम्मच जो है जिंजर गार्लिक का पेस्ट बना के रखा हुआ है, उसको भी डाल देते हैं और प्याज के साथ बिल्कुल अच्छे से भून लेना है जिंजर गार्लिक के पेस्ट को भी। ले लीजिए दोस्तों, प्याज का कलर बिल्कुल ब्राउन हो चुका है। देख सकते हैं आप, कलर इसका चेंज हो चुका है। तो अब हमने यहाँ पे ऐड कर देना है 2 मीडियम साइज के टमाटर को बारीक चॉप करके रखा हुआ है, उसको डाल देना है इस तरीके से और मिला लेते हैं प्याज के साथ और बिल्कुल अच्छी तरीके से पका के एक ग्रेवी बना लेंगे। टमाटर को प्याज के साथ मिला लिया है। अब यहाँ पे भी ऐड कर देंगे हम 2 ग्रीन चिली मैंने चॉप किया हुआ है, उसको भी ऐड कर देंगे और जल्दी से प्याज और टमाटर को गलाने के लिए यहाँ पे अपने स्वाद के अकॉर्डिंग नमक 1 छोटा चम्मच। तो अब इस तरीके से मिक्स करते हुए पका लेंगे। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे प्याज और टमाटर पक के जो है गलना बैठना शुरू हो जाए, तो अब यहाँ पे डाल देंगे 3 से 4 चम्मच जो है पानी के। और इससे क्या होगा कि हमारे प्याज और टमाटर बिल्कुल अच्छे से पक के बैठ जाएंगे, गल जाएंगे। तो ग्रेवी काफ़ी अच्छी बनेगी हमारी अंडा एग भुर्जी की। तो देख सकते हैं, अब यहाँ पे हमने ढक्कन लगा के प्याज और टमाटर को पका लेंगे इस तरीके से। 4 से 5 मिनट प्याज टमाटर को पकाने के बाद देख सकते हैं इस तरीके से किस तरीके से पका हुआ है, बिल्कुल इसी तरीके से पका लेना है। अब यहाँ पे क्या करना है, गैस की फ्लेम कम कर देंगे और मिला लेंगे इसमें आधी कटोरी से कम जो है पानी और इस तरीके से मिक्स कर लेना है। देख सकते हैं, अब यहाँ पे हमने मसालों को ऐड करना है। तो मसालों में सबसे पहले 1 चम्मच जो है धनिया पाउडर और 1 छोटा चम्मच आधा चम्मच जो है हल्दी पाउडर, और हल्दी का इस्तेमाल कम ही करना है। और 1 छोटे चम्मच के करीब जो है लाल मिर्च पाउडर, 1 छोटे चम्मच के करीब जीरा पाउडर और साथ में ले लेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और यहाँ पे 1/4 चम्मच के करीब जो है काला नमक। इससे जो है टेस्ट और बढ़ जाता है। तो मिक्स कर लेते हैं मसालों को इस तरीके से, बिल्कुल मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये अंडे की बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी है और बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। अब यहाँ पे मसालों को भी पकाना है। तो आधी कटोरी के करीब जो है पानी और डाल देंगे और पानी को अच्छे से मिक्स कर लेना है और मसालों को, ग्रेवी को बिल्कुल अच्छे से पका लेंगे। बिल्कुल ड्राई बनाना है इसको। ग्रेवी को 4 से 5 मिनट पका लिया है, देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है। इस तरीके से मिला लेते हैं। अब यहाँ पे फाइनली जो मैंने अंडे काट के रखे हुए हैं, अब इन अंडों को जो है ग्रेवी में मिलाने की बारी आ गई है। तो यहाँ पे सारे अंडों को जो है ग्रेवी में मिला लेंगे। देख सकते हैं
बिल्कुल अब जो है करछी की मदद से जो है इस तरीके से मिक्स कर लेना है। देख सकते हैं अब ये बॉयल एग भुर्जी हमारी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बन चुकी है। पानी का इस्तेमाल बिल्कुल कम करना है, लटपटी टाइप में बनेगी। इसी तरीके से मिलाना है आपने। तो दोस्तों यहाँ पे अंडू को मसालों में बिल्कुल अच्छे से मिला लिया है। अब यहाँ पे अंडू को भी मसालों के साथ 2 मिनट ढक्कन लगा के पका लेंगे। 2 मिनट के बाद बॉइल्ड एग भुर्जी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब गैस की फ्लेम बिल्कुल बंद कर देंगे और इस तरीके से एक बार चला लेते हैं। देख सकते हैं कितनी सुपर और डिलीशियस लग रही है। अब यहाँ पे स्वाद के लिए हरा धनिया जरूर डालना है आपने। मिक्स कर लेंगे, हरे धनिया को भी जरूर ऐड करें। अब दोस्तों यहाँ पे पराठे रोटी के साथ आप सर्व कीजिए। बहुत ही यूनिक और अल्टीमेट टेस्टी रेसिपी है बॉइल्ड एग भुर्जी की। जरूर बनाएं इस रेसिपी को। तो चलिए आपको सर्व करके दिखाता हूं मैं। दोस्तों बॉइल्ड एग भुर्जी है तैयार। अब आप जो है अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए इस यूनिक एग भुर्जी की रेसिपी को। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, बहुत मजा आने वाला है। पसंद आए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अभी के लिए इतना ही, जल्द ही मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।